यह बंदर जमीन में बहुत सारे गड्ढे खोदता है। फिर वह बहुत सारी मिट्टी के दिए बनाता है। फिर उन दियों को जलाकर हर गड्ढे के पास रख देता है। इसके बाद वह आसमान की ओर देखने लगता है। तभी अचानक आसमान से बारिश होने लगती है। धीरे धीरे सभी गड्ढे पानी से भर जाते हैं। सारे जानवर वहां आकर उन गड्ढों से पानी पीने लगते हैं। तभी एक खरगोश आता है और वह हर गड्ढे में स्ट्रॉबेरी के बीज डाल देता है। कुछ समय बाद उन गड्ढों से स्ट्रॉबेरी के पेड़ उग आते हैं। फिर सभी जानवर और बंदर मिलकर स्ट्रॉबेरी खाते हैं। फिर भी किसी ने लाइक नहीं किया। यह बंदर जमीन में बहुत सारे गड्ढे